मीडिया पीपल अस्सलाम वालेकुम। बेसिकली आई एम वेरी थैंकफुल टू द प्रेसिडेंट बार दैट दे इनवाइटेड मी टू हैव सम सॉर्ट ऑफ एन इंटरेक्शन विद यू पीपल बिकॉज़ यू बीइंग अ वेरी बिग स्टेक होल्डर्स इन जस्टिस सिस्टम वी मस्ट हैव अ इंटरेक्शन विद यू पीपल व्हाट यू थिंक अबाउट द जस्टिस सिस्टम व्हाट आर द चैलेंजेस इन द present tense or in the future, how can we do with regard to the future of this justice system? So that's why I have come here to have a dialogue with you regards justice to the people is our the objective and we are a part and parcel of that justice system. Law enforcement, executive, judiciary, bench and bar, everybody. So that's why we are here. And by today's discussion, I stand educated, even guided by you people. Because there are so many things which I do not know. That's why I say that I am educated, I am even guided by you people. To start with, I want to say, rather I pledge it, that we are under Constitution of Pakistan. We take oath to protect, preserve and defend the Constitution of Pakistan. And the Constitution of Pakistan consists in three pillars, executive, judiciary and the legislature. I have no doubts that the final arbitration, final decision will be made by the judiciary. मुझे इस पे कोई शक शुबा नहीं है कि final arbitration whether it is 166, 169 or 497, it is the final arbitration belongs to judiciary. Every order of the judiciary will be complied and will be implemented in letter and spirit. As a, I even a pledge this thing that we, the police, that is law enforcement, it is the tool of a government though, but basically guardian of fundamental rights, which are enshrined in the Constitution of Pakistan, that life, liberty, property and dignity of a people are to be sacred and they are to be protected at any cost. So these are the premises, these are the foundations on which we were developed, the police force was developed. KP province was the first province which has legislated a law, which to my understanding it was an ideal law in a contemporary times, better in comparison to the rest of the formations, it has given an autonomy, administrative autonomy to the police authorities to manage its own affairs. Supervision was given to the political executive. But there are two unfinished agendas of these police reforms. One was the external accountability tools that probably was narrated here, that was the Public Safety Commission and Public Complaint Authorities. And number two was the financial autonomy. These are two unfinished agendas of the police reforms. We, in consultation with the government, we are trying to enforce these tools. Because police, we feel that we are accountable to the people of Pakistan. We are paid by their taxes and we should be accountable to these people that has to be represented in the assemblies. Though in an informal way we are accountable to media, we are accountable to judiciary, we are accountable to every stakeholder in this country. But there must be some institutional mechanisms for the accountability. As an external accountability tools. So
So far as internal accountability of the police is concerned, these tools are in place. In the even the last year, somebody was telling the police accountable. No, we have dismissed more than 8,000 police officers because of defective investigation, because of the misuse of authorities. Every organization is dependent upon the reward and punishment rules. So we are doing it so far as internal accountability is concerned. So far as external accountability is concerned, there are the institutional mechanisms which are has to be in the place. We are coordinating with the concerned authorities, particularly the legislatures and executives. We have improved upon so many reforms which were given to us, to the police, mainly the decentralization of powers. The chief executive of the province, he has delegated, I think he is a repository of powers. He has delegated his executive powers to the IG for administrative reasons. We have delegated my own authority by this doctrine of decentralization of power to a committee which makes the transfers and postings. The financial powers which were concentrated at the IG or DIG or SP level, it has been decentralized to the SHO level, to the Thana level. And now the SHO has been made a DTO, driving and dispersing officers. So this financial decentralization of power probably will pay a dividends to the citizenry. And second one, because of this pandemic of corona, we have virtually shifted from ground to the virtual world. Digitalization of police, it is happening. Video conferences, drone cameras, camera installation at police stations, they are happening. The technology or the digitalization of police will make it more accountable. बंदा तो झूठ बोल सकता है, technology नहीं झूठ बोल सकती. So we are trying to digitalize the whole police governance. So these are some reforms which we have undertaken. So far as we have made the women desk, minority desks, and even a children desk. You know, Sir Kishi ne baat ki, Joanna, I will discuss this issue later on. But these reforms we have undertaken upon the improvement of the reforms which the government has undertaken previously. We have also looked after the welfare of the police. The son quota was introduced, disease quota was introduced. Previously, the courts has ordered for these reforms, but it was not implemented. We have implemented these reforms, the welfare project of the police officers. For the first time in the history of KPK, woman DPO has been appointed in Chitral. I think this is a great achievement for the empowerment of the women. So let us see what will happen, but we believe in equality of opportunities. मैं अभी आऊंगा कि जो आपने सवालात पूछे और सवालात किए, एक तो मैं ये चीज मैं वैसे आपसे बात करना चाहता हूँ. We are living in a post-truth era where emotions are important than the facts. कन्विक्शन रेट केपी में 90% है या 70% है या 80% है. This I am not saying. This is a study undertaken by USA's NGOs. There are so many challenges in investigation. There is a lot to improve in investigation. But the fact is, the data shows the conviction made by the judiciary, not by police, it is more than 70% in KPK. In four provinces,
KP is better off so far as conviction is concerned. This is a factual position. We cannot talk about emotions. Yeah. We cannot be judges of the other people at the adequates of ourselves. This is a fact. Number two, पुलिस ने जहाँ पे कुर्बानियाँ दी वार ऑन टेरर पे, ये सारे शहीद हुए मेरे और आपके फ्यूचर के लिए, किसी और के लिए नहीं हुए। बहुत से शहादतें हुई। कहने का मेरा मकसद यही है कि पुलिस हैज सेक्रीफाइड देयर प्रेजेंस फॉर द फ्यूचर ऑफ यूर्स एंड फ्यूचर ऑफ द कंट्री। तो ये बकायद है, ये कोई, इट इज नॉट अ फिक्शन, दीज आर द फैक्चुअल पोजीशंस। नंबर थर्ड, वी आर टॉक अबाउट द अकाउंटेबिलिटी। द पुलिस डिपार्टमेंट इज द ओनली डिपार्टमेंट व्हिच हैज पनिश्ड इट्स ऑफिसर्स मैक्सिमली इन पब्लिक सेक्टर डिपार्टमेंट्स। आप सारी डिपार्टमेंट्स के पनिशमेंट करेक्टर रोल्स चेक कर लें, जितनी पनिशमेंट पुलिस डिपार्टमेंट में है, इट हैज अटेंड द फाइनलिटी, किसी और पब्लिक सेक्टर डिपार्टमेंट में नहीं है। उसके बावजूद वी एक्सरसाइज सो मैनी डिस्क्रिशनरी पावर्स, बट स्टिल वी आर अकाउंटेबल टू द पीपल। दूसरा, FIR के बारे में बात की गई। आई रिमेन अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द जुडिशियल रिफॉर्म्स कमीशन। ये सारी बातें उसमें हैं, स्टार्टेड फ्राम जस्टिस साकिब निसार, फॉलोड बाय जस्टिस खोसो, दैन फॉलोड बाय जस्टिस गुलजार। 18 तारीख को और मीटिंग गई है, जो 18 अभी आ रही है। आई विल गो देयर, बट मैं वैसे इस पर अपनी राय ज़रूर दूंगा। वी बिलीव FIR बिल्कुल एक ही होनी चाहिए, 100% ये तयशुदा उसूल है। मेरे हिसाब से तो एक ही हो रही है, अगर किसी को दो हो रही हैं, तीन हो रही हैं, तो इट मस्ट बी ब्रॉट टू अवर नोटिस, वी विल पनिश दोज ऑफिसर्स। मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन ये है कि मैं इनकी जजमेंट्स की ट्रेनिंग करवाऊँ। जितनी भी जजमेंट्स आती हैं हमारे पास, दे गो टू द इन्वेस्टिगेशन स्कूल्स, उधर पढ़ाई जाती है। ये टेररिज्म का डेफिनेशन आया, गुसा साहब ने टेररिज्म का डेफिनेशन किया, इट हैज गॉन टू दिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, इधर पढ़ाई जाती है जजमेंट्स। अगर कोई नहीं करता तो ही मस्ट बी पनिश्ड आफ्टर बीइंग ट्रेन। तो आप लोग जितने भी ऐसे केसेस हैं, रेफर टू द DIG, रेफर टू द SP, रेफर टू द IG, वी विल पनिश देम। नंबर टू, ये जो 22A का था, इट्स अ वेरी लॉन्ग डिबेट, मैं उस डिबेट में पढ़ना नहीं चाहता, मैं उसका हिस्सा था इसका। ये जस्टिस खोसा साहब के टाइम पे जस्टिस खोसा साहब ने कहा कि आपको SP कंप्लेंट लगाओ, पुलिस इज नॉट परफॉर्मिंग ड्यूटीज, दैट्स वाई वकील चले जाते हैं अदलिया में और FIR। मुझे कोई शक नहीं है कि 22A में FIR रजिस्टर होनी चाहिए। अगर कोई नहीं करता तो आप कंपाइल करके उसके फोरम्स हैं, SP के पास चले, DIG के पास चले। हमने कभी किसी को नहीं कहा कि FIR रजिस्टर ना करें। हमारी डिक्लेयर पॉलिसी है, लॉ यही है कि FIR रजिस्टर हो किसी कीमत पे, और नहीं होती तो ऐसे जो मस्ट भी पनिश्ड। लेकिन इसमें मेरी एक, आई विल बी वेरी फ्रेंक एंड वेरी स्ट्रेट, इसमें बस एक ख्याल करना कि आप लोगों के खिलाफ FIR रजिस्टर हो जाए तो उसका क्या बनेगा, क्योंकि वी आर लिविंग इन अ सोसाइटी वेयर प्री जुडिस ब्यास, रादर आई विल कॉल इट इट इज अ प्रेगनेंट प्रिजुडिस इन द प्यासेस। तो फिर क्या होगा अगर किसी वकील के खिलाफ FIR रजिस्टर हो जाती है, मैं किसी और का नाम नहीं लेता, किसी और के खिलाफ FIR रजिस्टर हो जाती है तो व्हाट विल हैपन। बट द लॉ सेज सो,
वी बिलीव इन फ्री रजिस्ट्रेशन ऑफ केसेस, वो होंगे बिल्कुल, हमारी तरफ से कोई नहीं है, और जो नहीं करता उसके बारे में, बट इट शुड बी इक्वली अप्लाई. When I say equally, equally means I am included, you are included, and even other people who being the sacred are included. So, ये मतलब, लेकिन हमने किसी को ये नहीं कहा कि आप FIR register ना करो. FIR register होनी चाहिए किसी कीमत पे. दूसरी है 182 जो आपने बात की. 182 में punishment कम है, बहुत ही, उसका ऊंचा का बनता है. और इट्स वेरी डिफिकल्ट कि उसकी मैंने कहा कि बहुत गवर्नमेंट को ये लिखा हुआ है, अगर जुडिशल कमीशन में भी ये बात आई थी कि इसकी सज़ा बढ़ाई जाए, वो हम इसको परसू कर रहे हैं कि सज़ा बढ़ाई जाए तो फिर कुछ ना कुछ इसका इम्पेक्ट होगा. दूसरी आपने बात की DRC की. DRC के बारे में आपको मैं अपने एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, वेदर राइट और रॉन्ग I leave it to you people. Personally, I believe in alternate dispute resolution concept. Even a West is switching from this concept. आसान से हो जाता है, लोग कम झूठ बोलते हैं और फैसला भी होता है, it ended somewhere. लेकिन उसमें दो तीन मुझे जो अपनी reservations थी, Women are not represented in these DRCs. Sometimes fundamental rights have been violated in DRCs. However, I believe these DRCs, arbitration, alternate dispute resolution, must be monitored by the judiciary. अगर किसी में कोई इख्तलाफ है, you can recourse to the judiciary. बाकी जहाँ तक आपने बात की, दूसरा ये है, it's a very effective tool. मैं अभी सुबह को उसको फिगर्स देख रहा था. फॉर्मल जुडिशियल सिस्टम में कम काम हुआ है, DRCO में ज़्यादा काम हुआ है. ये फिगर्स शो कर रही है. काम का डेफिनेशन डिफरेंट हो सकता है. मैं फैसलों की बातें बता रहा हूँ, पेंडेंसी की बातें बता रहा हूँ. So ये concept is very good. बाकी everything is negotiable. उसके मेंबरान कौन होते हैं, फैसला कैसे होता है, फैसला किसके अंडर में होता है, दिस इज नेगोशियबल. इस पर जितनी भी सलाहें आएंगी हम उसको वेलकम भी करेंगे और उसको अप्रिशिएट भी करेंगे और उसको आगे भी चलाएंगे इंशाल्लाह. लेकिन कंसेप्ट इज़ वेरी गुड, मेरी अपनी राय यही है. दूसरा ये था जुवेनाइल ऑफेंडर्स का. 100% आई एग्री विथ इट कि ये जो सेक्टर है ना वो पूरा निगलेक्टेड है. हमारी अभी तवज्जो यही है कि इस पर कुछ किया जाए. जिसको आप कहें कि ये भी, मैं यही तो नहीं कहूँगा कि अनफिनिश्ड जिंदा है, पर ये है सही हमारी प्रायोरिटी. और मैं तो ये इंटेस्ट करूँगा कि जितनी मैं आप लोग यू बींग स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स विद अस, हमें एजुकेट करो, जहाँ पे हमारी कोताही है हमें बताओ. मैं तो जिसने वकील की सर को, वकील साहब को केस करूँगा कि जितने भी केसेस हुए हैं जिसमें ये समझते हैं कि वायलेशन हो रही है, दे मस्ट बी ब्रॉट टू अस, वी विल डू समथिंग. मेरे पास सिर्फ दो ऑप्शन हैं, एक तो एजुकेशन का ऑप्शन है, ट्रेनिंग का ऑप्शन है, दूसरा पनिशमेंट का ऑप्शन है. आई विल एक्सरसाइज बोथ ऑप्शंस और इंशाल्लाह सिचुएशन विल इम्प्रूव. जुवेनाइल ना सिर्फ अक्यूज्ड है पर विक्टिम भी है. ये जितने भी केसेस हुए हैं बच्चों के खिलाफ जो केसेस हुए, एक तो बच्चे केसेस करते हैं, चोरी कर ली, कुछ और कर लिया, इवन सुसाइडल बॉम्बिंग भी करते हैं. अभी एक पकड़ा गया है, वो बच्चा ये सुसाइडल बॉम्बर है. पीपल एक्सप्लॉइट देम, एंड दोज पीपल हु आर विक्टिम ऑफ द क्राइम. चारसदा में हुआ, पिशावर में हुआ, दीज आर वर द ब्लाइंड केसेस. अगर 100% ब्लाइंड केस है, देन द
when I say the investigation was faulty, how these cases were detected? 7 or 8 cases were. सारे ब्लाइंड केसेस थे। पेशावर से एक बच्ची अगवा हुई, जलाई गई, बंदे का पता ही नहीं है। चारसदा में एक बच्चा अगवा हुआ, रेप हुआ, उसके बाद उसकी ही वाज मर्डर्ड, पता ही नहीं था कौन था। तो पुलिस के पास कोई जिन भूत तो नहीं होता ना, इन्वेस्टिगेशन ही होती है, इन्वेस्टिगेशन के टूल ही होते हैं। मेरे अपने ख्याल में पुलिस मस्ट बी रिवार्डेड इन डिटेक्टिंग दीज बच्चों के केसेस विच वर 100% ब्लाइंड केसेस एंड पीपल वर अरेस्टेड थ्रू फॉरेंसिक एविडेंस और इन्वेस्टिगेशन में अच्छाई की बहुत ज़रूरत है और करने की ज़रूरत है। तो फॉरेंसिक लैब है, वो बननी है, अभी बन रही है। अभी अपना इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर गोज आइदर टू लाहौर और टू अदर प्लेसेस फॉर फॉरेंसिक एविडेंस कलेक्शन एंड एग्जामिनेशन। तो इसके लिए वो अभी बन रही है, कुछ तो हमारे पास बनी हुई है, कुछ बन रही है। जितने हमारे पास रिसोर्सेज हैं उसके मुताबिक पुलिस इज परफॉर्मिंग गुड गुड विथ रिवार्ड एंड पनिशमेंट पॉलिसी जो भी है। तो उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जो जुवेनाइल ऑफेंडर्स का एस्पेक्ट है इसको हम आपसे एडवाइस लेंगे, आपकी रहनुमाई लेंगे, क्योंकि ये दीज केसेस बच्चों के केसेस दे आर वेरी क्लोज टू अवर हार्ट। मुल्क का मुस्तकबिल है, हमारा मुस्तकबिल है। वी कैन नॉट अलो द पीपल वेस्ट दिस कैपिटल। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इंशाल्लाह हम इसमें आगे कुछ ना कुछ करेंगे। ये जो नारकोटिक्स की किसी ने बात की कि ये जो क्या कहते हैं मुझे प्रिंसिपल साहब ने बताया कि केस प्रॉपर्टियाँ चेंज होती हैं। वी हैव स्टार्टेड एन इंस्पेक्शन ऑफ केस प्रॉपर्टीज, नारकोटिक्स, वेपन्स and third is vehicles. They have been seized through scissors or police raids. और उसकी इंस्पेक्शन अभी हो रही है, जो होगा इंशाल्लाह put into public domain. और जो भी रिवार्ड एंड पनिशमेंट की पॉलिसी होगी, बट पुलिस says that previously it was tempered with or missing because of the terrorist attacks and because of terrorism. Maybe later, maybe not, I cannot commit on this, but we have started the inspection of these case properties. But ये जो ट्रैफिक में एक बात की किसी साहब ने, वार्डन की अभी रिक्रूटमेंट शुरू की हुई है, उसमें मालाकंड डिवीजन भी है और हज़ारा डिवीजन भी है इंशाल्लाह। अब दूसरा चीज़ जो ट्रैफिक का निज़ाम है, नॉट ओनली रिलेट्स टू पुलिस, इट मोर रिलेट्स टू द ट्रैफिक इंजीनियर। पार्किंग कहाँ से होनी है, रोड कौन सा बनना है, वन वे कहाँ से होनी है। तो सम पार्ट रिलेट्स टू पुलिस बट सम पार्ट रिलेट्स टू अदर डिपार्टमेंट्स। इनएफिशिएंसी ऑन द पार्ट ऑफ अदर डिपार्टमेंट डज नॉट कंस्टिट्यूट इमरजेंसी ऑन माय पार्ट। यस, वी एक्सेप्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, वी विल डू जितना हमसे हो सकता है, वी विल ट्राई टू इम्प्रूव अवर सेल्स। हम जितने भी अपनी इंस्पेक्शन इंट्रोस्पेक्शन करते रहते हैं, एडवाइस ले लेते हैं, इनपुट ले लेते हैं सारे स्टेक होल्डर्स से, और इम्प्रूवमेंट की कोशिश करते हैं कि जितनी इम्प्रूवमेंट हो सके। सो आखिर में मैं वंस अगेन शुक्रगुजार हूँ प्रेसिडेंट साहब का भी, आप लोगों का भी और मीडिया का भी जिन्होंने मेरी बातें सुनी। इंशाल्लाह इट विल कंटिन्यू, वी विल कंटिन्यू टू मीट ईच अदर and having a this sort of discussion with you people. Because whenever I meet you people, people like you, I stand educated and guided by your wisdom. Thank you very much, sir.